इसको खोलेंगे या चेंज करेंगे। उसके लिए हमें ये 2 बोल्ट खोलने हैं। बोल्ट को खोलने के लिए इसमें 12 नंबर की गोटी लगती है। बहुत ही इजी है इसको करना। मैं थोड़े से पहले से डिले कर दिए थे, इसलिए आराम से खुल रहा है। इट्स वेरी सिंपल और कोई भी कर सकता है, बट आपके पास सिर्फ टूल्स होने चाहिए। एक बोल्ट खोल रहे हैं, ये दूसरे वाला बोल्ट खोलेंगे। ब्रेक्स भूसा के हमेशा टिप टॉप होने चाहिए, क्योंकि भागती तेज